Hello students, I am going to continue with the chapter differentiation of standard 12, exercise 1.2, question number 7. So the question is differentiating with respect to x. So in this question, we are going to see the examples related to the formula, that is you learn these formulas like this one. So see here, I write here formula, that is cos inverse of cos x, the answer is x. So all the examples in this question are like with this pattern. So not all, but some examples are like this one. So see the first one, and composite functions are also including in it. Now see, cot inverse of cot e raised to x square. So example, now you see here is a cot and here is also cot, so the answer is e raised to x square. I'm not going to take the differentiation, just the first step is, that is you have to use this formula like this one, that is cos inverse of cos x is equals to x. Similarly, all ratios we can use like this one, cot inverse of cot e raised to x square. So the answer is e raised to x square. And now I'm going to take the derivative. So differentiating with respect to x, so dy by dx is equals to, now see you know that is the derivative of e raised to x is e raised to x, but here pe e raised to x nahi hai, x ki jagah pe hame x square dikh raha hai. So x square को हम x है ऐसा consider करेंगे. So what is the derivative of e raised to x? So e raised to x. So the this quantity is as it is into d by dx of, जिसके लिए हमने x consider किया था, that is x square, उसका derivative. So e raised, ये first quantity as it is, and the derivative of x square is 2x. So the answer is 2x e raised to x square. So very simple type of example, just you have to know the formulas. And second example, so y is equals to cosec inverse 1 upon cos 5 raised to x. Now see, अभी मैंने आपको बताया था कि ये सब examples एक जैसे, so अगर यहाँ पे cosec x है तो हमें अंदर भी cosec ही चाहिए. So think about how we can convert this into cosec. So cosec inverse यहाँ पे आ गया, so 1 upon cos का मतलब है हम sec लिख सकते हैं. और आपने ये formula पढ़ा था I think in 10th standard, that is the complementary angle formula. That is sec 90 minus theta is equals to cosec theta. So we can write this and cosec 90 minus theta is equals to sec theta. So sec theta हम ऐसे ऐसे नहीं लिखेंगे, उसको हम ऐसे करके लिखेंगे, because cosec 90 minus theta, pi by 2 मतलब 90 minus theta. So cosec 90 minus theta is equals to sec theta. So sec theta को हमने remove कर दिया और उसको हमने ऐसे लिखा. क्यों लिखा? Because हमें यहाँ पे कोसेक और अंदर भी कोसेक लाना था. सो कोसेक कोसेक कैंसिल. सो क्या रह गया यहाँ पे, एंगल इज पाई बाय टू माइनस फाइव रेस टू एक्स. नाउ डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स, सो पाई बाय टू का ये जो है वो कांस्टेंट है, सो इसका डेरिवेटिव है जीरो. सो डिवाइड बाय डी एक्स इज इक्वल टू जीरो माइनस, सो ए रेस टू एक्स का फॉर्मूला, सो फाइव रेस टू एक्स लॉग फाइव. एंड सो माई आंसर इज डिवाइड बाय डी एक्स माइनस फाइव रेस टू एक्स लॉग फाइव. ठीक है, सो नेक्स्ट वन, दैट इज एग्जाम्पल नंबर थर्ड. सो सी द एग्जाम्पल इज वाई इज इक्वल्स टू कॉस इनवर्स इन रूट, टोटल क्वांटिटी इज इन रूट, वन प्लस कॉस एक्स अपॉन टू. तो आई थिंक 11th स्टैंडर्ड में हमने कॉस के तीन फॉर्मूलेस पढ़े थे, दैट इज कॉस एक्स, दैट इज कॉस टू एक्स के, कॉस टू एक्स इज इक्वल्स टू कॉस स्क्वायर एक्स माइनस साइन स्क्वायर एक्स. अगेन कॉस टू एक्स इज इक्वल टू टू कॉस स्क्वायर एक्स माइनस वन, एंड कॉस टू एक्स इज इक्वल टू वन माइनस टू साइन स्क्वायर एक्स. सो सी मैंने यहाँ पे लिखे हैं ये दोनों कॉस टू एक्स के फॉर्मूलेज हैं. नाउ सी हमें यहाँ क्या चाहिए, वन प्लस कॉस एक्स चाहिए. ये फॉर्मूला मैंने फिर से यहाँ पे लिखा है, दैट इज कॉस टू एक्स इज इक्वल टू टू कॉस स्क्वायर एक्स माइनस वन. तो मैंने अभी क्या किया, ये वन को मैंने यहाँ पे भेज दिया, सो वन प्लस कॉस टू एक्स इज इक्वल्स टू क्या रह गया, टू कॉस स्क्वायर एक्स. बट यहाँ पे क्या है, वन प्लस कॉस एक्स है, और यहाँ क्या दिख रहा है, वन प्लस कॉस टू एक्स. सो टेक हाफ एंगल फॉर्मूले, अगर इसका हाफ हमने लिया तो हमें ये मिल सकता है, तो इसका भी हम हाफ लेंगे, दैट इज एक्स बाय टू. सो टू कॉस स्क्वायर एक्स बाय टू. सो ये रिमूव करके मुझे क्या मिला, टू कॉस स्क्वायर एक्स बाय टू. सो इसका हमने रिप्लेसमेंट यहाँ पे लिख दिया, सो टू इज एज इट इज. नाउ मूव रिमूव दिस टू टू, सो इन रूट वी गेट ओनली कॉस स्क्वेयर एक्स बाय टू. नाउ रिमूव द रूट अगेन, बिकॉज यहाँ पे स्क्वेयर है, सो हमें क्या मिला, कॉस एक्स बाय टू. सो सी हमने यहाँ पे कॉस कॉस लाया,
सो वॉट इज द आंसर, दैट इज एक्स बाय टू. सो ये एक्स बाय टू हम ऐसे भी लिख सकते, दैट इज हाफ एक्स, वाई इज इक्वल टू हाफ एक्स. एंड सो बाय डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स विल गेट हियर डी वाई बाय डी एक्स इज इक्वल टू हाफ, बिकॉज द डेरिवेटिव ऑफ एक्स इज वन, सो द आंसर इज हाफ. सो यहाँ पे आपको सिर्फ ये फॉर्मूलेज कॉस टू एक्स के फॉर्मूलेज ध्यान में रखना है, तभी आपको ये आंसर सॉल्व करने का है. नेक्स्ट वन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 4. सो सी बोथ द क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 3 and 4 आर सिमिलर. सो अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे इस एग्जांपल में क्या था, 1 + cos x था. अभी यहाँ पे क्या है, 1 - cos x² इज देयर. नाउ सी अगेन यहाँ पे, सो 2 sin² x. सो ये जो फॉर्मूला है cos 2x का सेकेंड वाला, तो चेंजेस में इसमें करें आप देख लो, cos 2x इज इक्वल टू 1 - 2 sin² x. ये फॉर्मूला है. सो हम कैसे कन्वर्ट करेंगे इसको, ये इसको हम यहाँ पे लेंगे और यहाँ इसको यहाँ पे लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे एग्जांपल में माइनस साइन दिया है. सो 2 sin² x इज इक्वल टू 1 - cos 2x. ठीक है, अभी इसको हम हाफ एंगल में कन्वर्ट करेंगे. सो हाफ एंगल में कन्वर्ट करेंगे मतलब क्या, 2 sin² इसका हाफ होगा, दैट इज x बाय टू इज इक्वल्स टू 1 - ये cos 2x है, उसको ऑलरेडी x हो गया. ठीक है, अभी देखो यहाँ पे मुझे क्या चाहिए, 1 - cos x नहीं चाहिए, x का स्क्वायर चाहिए. तो मैं यहाँ पे x का स्क्वायर लिया मैंने, तो यहाँ पर भी क्या होगा, x का स्क्वायर होगा. सो यहाँ पे स्क्वायर है ये, नीचे लिखती हूँ मैं, 2 sin² x² बाय 2 इज इक्वल टू 1 - cos x². सो ये कन्वर्जेंस है वो आपको आनी चाहिए. थोड़ा सा कंपेयर करके देख लोगे तो ये बहुत ही इजी है. सो समझ में आया कैसे मैंने लिखा है, दैट इज 1 - cos x², इसके लिए हम क्या रिप्लेस करेंगे, 2 sin² x² बाय 2. सो यहाँ पे मैंने किया 2 sin² x² बाय 2. अगेन ये 2, ये नीचे का 2 और ये 2 कैंसिल होगा. सो यहाँ पे आया y इज इक्वल्स टू cos इनवर्स इन रूट साइन स्क्वेयर एक्स स्क्वेयर बाय 2. सो रूट यहाँ पे स्क्वेयर है, सो ये रूट कैंसिल होगा और मुझे मिला cos इनवर्स साइन एक्स स्क्वेयर बाय 2. तो देखो बाहर cos है और अंदर साइन है, लेकिन साइन को हम cos की लैंग्वेज में लिख सकते हैं. सो कैसे लिखेंगे, दैट इज cos 90 - थीटा इज इक्वल्स टू साइन थीटा. सो cos 90 - थीटा, वही थीटा क्या है, एक्स स्क्वेयर बाय 2. सो नाउ यहाँ पे cos cos सेम हो गए, सो द आंसर इज पाई बाय 2 - x² / 2. सो यहाँ पे हम डेरिवेटिव लेंगे, सो डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स, 90 कांस्टेंट है, सो इसका डेरिवेटिव 0. नाउ देखो यहाँ पे एक्स स्क्वेयर बाय 2 मतलब हाफ एक्स स्क्वेयर है. सो हाफ ऐसे ही रहा, माइनस हाफ इंटू एक्स स्क्वेयर का डेरिवेटिव क्या होता है, 2x. सो 2 अगेन कैंसिल, सो द आंसर इज -x. नाउ सी द क्वेश्चन नंबर 5. सो y इज इक्वल टू tan इनवर्स. एग्जाम्पल देखते ही आपको पता चलना चाहिए कि अगर बाहर tan इनवर्स है तो मुझे अंदर भी tan ही चाहिए, तभी हमें एग्जाम्पल सॉल्व कर सकते हैं. सो 1 - tan x / 2 / 1 tan x / 2. तो ये जो एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल के लिए आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए. सो ये भी आपने 11th स्टैंडर्ड में लर्न किया, दैट इज tan a माइनस बी इज इक्वल टू tan a माइनस tan b अपॉन 1 + tan a इंटू tan b. तो हम ये फॉर्मूला को इसमें कन्वर्ट करेंगे. तो आप सबको पता है कि tan 45 इज 1, तो ये 1 को हम 1 नहीं लिखेंगे, 1 को थोड़ी सी अलग भाषा में लिखेंगे. सो 1 हम ऐसे लिखते हैं, दैट इज tan पाई बाय 4, बिकॉज tan पाई बाय 4 इज 1 माइनस दिस क्वान्टिटी इज एज इट इज. इसको 1 को भी हम ऐसे ही लिखेंगे, क्योंकि हम इस एग्जाम्पल को ये फॉर्मूला में कन्वर्ट कर रहे हैं. सो इस फॉर्मूला में 1 ऐसे ही है, सो हमने यहाँ पर भी 1 ऐसे ही लिखा है. नाउ सी tan x बाय 2, यहाँ पे कोई नहीं है, मतलब 1 है. सो 1 को अगर हम ऐसे लिखेंगे, दैट इज tan पाई बाय 4 इंटू tan x बाय 2. ये हमने क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे अगर हम डिनोमिनेटर देखते हैं तो डिनोमिनेटर में 2 क्वान्टिटीज़ है, tan a इंटू tan b. तो हम ये कैसे ला सकते हैं, तो 1 लेके ला सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी tan पाई बाय 4 है, तो हम ये tan पाई बाय 4 यहाँ 1 के बदले लिख सकते हैं. नाउ दिस ऑल
quantity, this all term, this term is look like as a tan A minus B formula. So tan A, so who is A here? That is pi by 4 minus B is x by 2. So see here, हमने tan inverse और tan दोनों को साथ में लाया है. So my answer is pi by 4 minus x by 2. Again here we take the derivative with respect to x. So ये constant है, उसका derivative 0 है. Minus half x, so minus half because x का derivative होता है 1. Now see the example number 6. So see example number 6 के लिए हमें जो ये दो formulas है वो ध्यान में रखना है. That is cos sin 3 theta is equals to 3 sin theta minus 4 sin cube theta, and cos 3 theta is equals to 4 cos cube theta minus 3 cos theta. So these formulas also we learn in 11th standard. तो हमें ये ध्यान में कैसे रखना है. सो साइन थ्री थीटा के लिए हमने ये नंबर जो लिखा है दैट इज 34, ये ध्यान में रखना है. मतलब 3 हम पहले लेंगे, 3 साइन थीटा माइनस बाद में हम क्या लेंगे 4, और जिसको भी हमने 4 अटैच किया है उसका हम क्यूब लेते हैं. सो 4 साइन क्यूब थीटा, ऐसे आपको ये ध्यान में रखना है. सिमिलरली कॉस थ्री थीटा में हमें ये नंबर ध्यान में रखा है दैट इज 43. सो 4 हम पहले लिखेंगे और बाद में 3, और मैंने अभी यही बताया था कि जिसको हमने 4 अटैच किया है उसके लिए हम क्यूब लिखेंगे. सो 4 यहाँ पे 4 है, सो कॉस का क्या होगा क्यूब. सो ऐसे ट्रिक लगा के हम ये दो फॉर्मूले ध्यान में रख सकते हैं. सो साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला आपको ध्यान में आया होगा और कॉस थ्री थीटा का. सो वाई इज इक्वल्स टू ना सी 4 कॉस क्यूब, ये 2x के बदले हम यहाँ पे थीटा है ऐसा कंसिडर करेंगे जस्ट फॉर्मूला मैच करने के लिए. सो 4 कॉस क्यूब थीटा किसका फॉर्मूला है, कॉस थ्री थीटा का है. सो हम कैसे लिखेंगे, कोसेक इनवर्स 1 अपॉन कॉस 3 एज इट इज. नाउ थीटा, थीटा के बदले यहाँ पे कौन दिख रहा है 2x, सो हमने यहाँ पे क्या लिखा 2x. सो दिस इज द फॉर्मूला ऑफ कॉस 3 थीटा. यहाँ पे 2x 2x दोनों जगह सेम है. सो 3 टू जार 6x, सो कोसेक इनवर्स 1 अपॉन कॉस, तो 1 अपॉन कॉस इज सेक. सो कोसेक इनवर्स सेक 6x, अगेन सेक we can write in terms of cosec. So cosec 90 minus theta is equals to sec theta. So यहाँ पे दोनों same हो गए, cosec inverse and cosec. So my answer is pi by 2 minus 6x. And now we going to take the derivative of this one. So differentiating with respect to x will get dy by dx is equals to the derivative of the constant is 0 minus 6 is as it is and the derivative of x is 1. So the answer is minus 6. Now see the question number 7. Now again y is equals to tan inverse 1 plus cos x by 3 upon sin x by 3. Now देखो यहाँ पे अगर फिर से मैं वही फॉर्मूला यूज़ करने वाली हूँ. मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कैलकुलेट किया है. cos 2 थीटा की 3 फॉर्मूलेस आपको ध्यान में रखने ही होंगे. इज इक्वल्स टू 2 cos स्क्वायर x माइनस 1. सो मैंने क्या किया है, सो ये 1 जो है तो मैंने यहाँ पे लिया है. सो 1 प्लस cos 2 थीटा इज इक्वल्स टू 2 कॉस स्क्वायर एक्स. देखो हमें इसको कन्वर्ट करना है. सो 1 प्लस वी टेकिंग द हाफ एंगल, सो 1 प्लस कॉस थीटा, क्योंकि यहाँ पे थीटा है, ये एक्स बाय 3 जो लिखा है वो इसको हम थीटा है ऐसा कंसिडर करेंगे. सो 1 प्लस कॉस थीटा इज इक्वल्स टू 2 कॉस स्क्वायर एक्स बाय 2. तो हमें फॉर्मूला मिल गया दैट इज 2 कॉस स्क्वायर एक्स बाय 2. सो 2 कॉस स्क्वायर, अब एक्स क्या है यहाँ पे, एक्स बाय 3 है. सो पहले मैं क्या कर रही हूँ, 2 cos square x by 2. सो हाफ को मैंने बाजू किया और x को ऐसे लिख दिया हाफ एज इट इज. व्हाट इज x हियर, x क्या, x की वैल्यू क्या है यहाँ पे, x by 3 है. सो x by 3, सो 3 टू जार 6, सो x by 6. तो 1 प्लस cos x by 3 का आंसर मुझे क्या मिला, 2 cos square x by 6. एंड नाउ ये फॉर्मूला लिखने के लिए हम क्या करेंगे, साइन थीटा. तो आपको ये भी फॉर्मूला पता है दैट इज साइन 2 थीटा इज इक्वल्स टू 2 साइन थीटा इन टू कॉस थीटा. अगेन वी टेकिंग द हाफ एंगल फॉर्मूले, सो साइन थीटा इज इक्वल्स टू 2 साइन थीटा बाई 2 इन टू कॉस थीटा बाई 2. अभी थीटा की जगह पे हम एक्स बाय 3 लेने वाले, तो सब जगह जहाँ पे थीटा है वहाँ पे एक्स बाय 3 आएगा. सो थीटा एक्स बाय 3 इन टू ये हाफ एज इट इज, यहाँ पर भी कॉस एक्स बाय 3 इन टू हाफ एज इट इज. सो फाइनली वी गेट दैट इज 3 टू जार 6, सो 2 साइन एक्स बाय 6 इन टू कॉस एक्स बाय 6. सो
ये टू टू विल गेट कैंसिल, ये एक कॉस इस कॉस के साथ कैंसिल होगा, तो हमें क्या मिला, कॉस अपॉन साइन दैट इज नथिंग बट द कॉट एक्स बाय सिक्स. एंड अगेन वी कैन राइट दिस कॉट इन टर्म्स ऑफ टैन, दैट इज टैन 90 माइनस थीटा इज इक्वल टू कॉट थीटा. सो 90 माइनस थीटा, 90 इज पाई बाय टू माइनस एक्स बाय सिक्स. सो आंसर इज सेम, एंड दैट इज द टैन इनवर्स टैन आर सेम. सो वाई इज इक्वल टू आंसर आया पाई बाय टू माइनस एक्स बाय सिक्स. नाउ डिफ्रेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स, द डेरिवेटिव ऑफ द कॉन्स्टेंट इज जीरो एंड यहाँ पे वन बाय सिक्स एक्स है. सो माइनस वन बाय सिक्स एक्स का डेरिवेटिव वन एंड डिवाइड बाई डी एक्स. नाउ सी द नेक्स्ट एग्जाम्पल, दैट इज एग्जाम्पल नंबर एट. सो वाई इज इक्वल टू कॉट इनवर्स साइन थ्री एक्स अपॉन वन प्लस कॉस थ्री एक्स. अभी ये फॉर्मूला अभी सेम ही है. अब जैसे मैंने अभी यहाँ पे किया था, दैट इज साइन एक्स बाय थ्री, तो यहाँ पे मुझे क्या लेना है, साइन थ्री एक्स लेना है. सो एक्स हटा के मुझे सिर्फ क्या लेना है, थ्री एक्स रखना है. सो हम कैसे करेंगे, मैंने डायरेक्ट यहाँ पे किया है, दैट इज टू साइन थ्री एक्स बाय टू. सो सी हियर, साइन एक्स बाय थ्री पहले था, तो हम अभी अभी किसका फॉर्मूला चाहिए हमें, साइन थ्री एक्स का चाहिए. तो सो टू साइन, सो थीटा के बदले में क्या लिखूँगी, थ्री एक्स, और ये अपॉन टू एज इट इज. वैसे ही हम कॉस का लिखेंगे, दैट इज कॉस एक्स की वैल्यू क्या है हमारी, दैट इज थ्री एक्स एंड दिस टू इज एज इट इज. सो वी गोइंग टू पुट डाउन योर वैल्यू, दैट इज टू साइन थ्री एक्स बाय टू इंटू कॉस थ्री एक्स बाय टू एंड टू कॉस स्क्वायर थ्री एक्स बाय टू. अभी जो मैंने यहाँ पे आपको फाइंड आउट करके दिया था, सेम वही फॉर्मूला हमने यहाँ पे पुट डाउन किया है. वो आप फाइंड करके देख लो कि ये करेक्ट है या नहीं है. सो टू इज दैट इज वन कॉस इज कैंसिल विद दिस वन कॉस, टू टू विल कैंसिल एंड सो हियर वी गेट साइन अपॉन कॉस दैट इज टैन टैन थ्री एक्स बाय टू. एंड अगेन वी हैव टू राइट डाउन दिस टैन इन टर्म्स ऑफ कॉट, दैट इज कॉट पा बाय टू माइनस थीटा. सो दैट इज नथिंग बट द टैन थीटा. एंड सो सिंस द कॉट इनवर्स कॉट आर सेम, सो वी गेट हियर पा बाय टू माइनस थ्री एक्स बाय टू, पा बाय टू माइनस थ्री एक्स, सॉरी यहाँ पे एक्स है, यस पा बाय टू माइनस थ्री एक्स बाय टू. नाउ डिफ्रेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, द डेरिवेटिव ऑफ द कॉन्स्टेंट इज जीरो एंड यहाँ पे माइनस थ्री बाय टू बिकॉज एक्स का डेरिवेटिव वन होता है. सो माइनस थ्री बाय टू इज द आंसर. नाउ सी द क्वेश्चन नंबर नाइन. नाउ सी वाई इज इक्वल टू टेन इनवर्स कॉस सेवन एक्स अपॉन वन प्लस साइन सेवन एक्स. सो सी y का जो एक फॉर्मूला है, दैट इज कॉस स्क्वायर एक्स माइनस साइन स्क्वायर एक्स कॉस टू थीटा. मैं यहाँ पे फिर से लिखती हूँ, मैंने ऑलरेडी लिखा है यहाँ पे. सो सी कॉस टू एक्स इज इक्वल्स टू कॉस स्क्वायर एक्स माइनस साइन स्क्वायर एक्स. अगर यहाँ पे टू एक्स होता है तो इसका हाफ यहाँ पे होता है, ठीक है. अभी हमें क्या चाहिए, कॉस सेवन एक्स चाहिए, तो हम कैसे लिख सकते हैं, मैं यहाँ पे ही लिखती हूँ, देखो दैट इज कॉस सेवन एक्स इज इक्वल्स टू. अभी देखो ये टू एक्स है, उसका हाफ यहाँ पे हो गया, तो हम यहाँ पे कैसे लिखेंगे, दैट इज कॉस स्क्वेयर इसका हाफ, दैट इज सेवन एक्स का हाफ, दैट इज सेवन एक्स बाय टू माइनस साइन स्क्वेयर सेवन एक्स बाय टू. सो यही क्वांटिटी मैंने यहाँ पे लिखी है. सो कॉस सेवन एक्स कॉस स्क्वेयर सेवन एक्स बाय टू माइनस साइन स्क्वेयर सेवन एक्स बाय टू एंड ये जो है दैट इज वन प्लस साइन सेवन एक्स. तो इसके लिए थोड़ा सा मैं कैलकुलेट करके आपके आपको बताती हूँ. ठीक है, तो आप ये फॉर्मूला देख लो पहले, दैट इज साइन एक्स प्लस कॉस एक्स